ध्यान से सुनिए, अमेज़न जंगल पृथ्वी का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है जो 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इतना बड़ा कि इसमें भारत जैसा देश 2 बार समा सकता है। यहाँ 390 अरब पेड़ हैं जो इतने घने हैं कि सूर्य की किरणें जमीन तक नहीं पहुँच पाती। इसे रेन फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ लगभग हमेशा बारिश होती रहती है। ये जंगल दुनिया के सबसे खतरनाक जीव ग्रीन अनाकोंडा का घर है और हमारी सांसों के लिए जरूरी ऑक्सीजन का 20% हिस्सा यहीं से आता है। 16,000 थपेड़ों की प्रजातियां और 30 लाख से भी ज्यादा जीव जंतुओं के साथ यह जंगल हमारी पृथ्वी का फेफड़ा है जो कार्बन डाइऑक्साइड सोख कर जीवन बनाए रखता है।